ड्राई कफ यानी सूखी खांसी। सूखी खांसी जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता है। इससे परेशानी होती है। आमतौर पर यह गले में खरखरेपन से जुड़ा होता है और यह जुकाम, फ्लू, एलर्जी और गले के इरिटेशन के कारण हो सकता है। तो इस परेशानी से राहत पाने के लिए हम इसमें टिक्सिलिक्स सिरप को देते हैं। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, छींके आना, नाक से पानी बहना, गले में खराश से राहत देगी। तो इस प्रकार की समस्याओं में इस सिरप का यूज करते हैं। तो बड़े व्यक्तियों को इसको 10 ml सुबह शाम दिया जाता है और बच्चों में इसको 2.5 ml से 5 ml तक सुबह शाम दिया जा सकता है। इस प्रकार इसका यूज करते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।